नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया डेली का डिजिटल वर्ल्ड और मैं हूं आपके साथ सचिन दुबे। ये मैसेज जो हमने आपको दिखाया, यही सेम मैसेज आपको लगभग 12:20 पर जब आपने अपना फोन ऑन किया होगा तो यही मैसेज आपको दिखा होगा। इस मैसेज से कई लोग घबरा चुके हैं, लेकिन इस मैसेज से आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यह सिर्फ और सिर्फ भारत सरकार द्वारा एक डेमो के तहत भेजा गया है, जिसका मकसद सिर्फ इतना है कि अगर आने वाले वक्त में कोई भी आपदा आती है, उससे पहले आम जनता को सही समय पर सूचित कर दिया जाए।